आदिम से सारे देश के अंदर दुनिया के अंदर ये जो मामला है वो लोगों तक पहुंचा, सो मैं सबसे पहले भाई कूरन कुमार जो ए हरियाणा उनको उनकी आत्मा को शांति मिले ये प्रार्थना करता हूँ और उनका परिवार उनके सारे जो दोस्त मित्र हैं उनको इस दुखद बड़े माहौल से उबरने का बल मिले जे मेरी अरदास है सो मैं जे कहना चाहता हूँ कि एक बहुत बड़ा नुकसान परिवार का हुआ है एक पढ़ा लिखा एक आईपीएस बनना बढ़ना और जैसे उनकी कार्यशैली थी परिवार द्वारा कुछ जानकारी मिली है कुछ आपके माध्यम से जानकारी मिली है और ऐसा नेक अवसर जो भारत ने खोया है सो जे नुकसान केवल परिवार का नहीं बल्कि एक बहुत बड़ा गाब गरीब वर्ग के ऊपर जो सदियों से पीड़ित रहा है सदियों से अपमानित रहा है सो सारे दलित समाज के अंदर इस घटना को लेकर एक बहुत बड़ा गुस्सा है एक बहुत बड़ी बेचैनी है और हमारे देश की जे बदकिस्मती है कि ऐसी घटनाएं आज़ादी के सतर वर्ष बाद भी रुकने का नाम नहीं ले रही जो फ्यूडल मानसिकता है उसको किसी दायरे में नहीं देखा जा सकता, वो एक फ़िनोमेना है तो इससे पहले भी आपने देखा होगा रोहित बेमुल्ला जो स्टूडेंट था और साइंसिस्ट था सो ऐसे जाति भेदभाव का जब शिकार हुआ तो रोहित बमोला भी इस देश के अंदर उस जो उच्च जाति हंकार है उसका शिकार हुआ वो भी शहीद हुआ इस काफी वर्ष पहले तो ये दो घटनाएं रोहित बमोला की और भाई पूर्ण कुमार की जे ना केवल सिमिलर है बली के इस पाई पे जाकर जब कोई ऐसी घटना वापरती है तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि जो खेत खड़ियालों में गाँव में गलियों में काम करने वाला गरीब है उसकी वसा कैसी होगी उसका जीवन कैसे गुजरता होगा सो वो लोग जिन्हें ना तो इंसानियत की शर्म है ना कानून का डर है ना संविधान की उन्हें प्रवाह है सो हम जोरदार ढंग से उन लोगों की निंदा करते हैं और हम ये उम्मीद करते हैं कि जैसे उन लोग जैसे भाई कुमूर पूर्ण कुमार जी ने दो नाम लिए हैं जो उनका सुसाइड नोट है इतने दिन बीतने के बाद भी उनपे कार्रवाई नहीं हुई उन्हें तुरंत गिरफ्तार किया जाना चाहिए और जो एज पर ला हमारे देश का जो कानून कहता है उसके मुताबिक कार्रवाई हो सो हम फिर दोबारा जे एग्रे करते हैं सरकार को कि वो जो जनता के सेंटिमेंट हैं जो जनता का जनता साहब की उपेक्षा करती है उसे पूरा किया जाए अदरवाइज इस देश के अंदर कानून से लोगों का जो भरोसा है वो उठेगा बेविश्वासी पैदा होगी और जस्टिस के लिए जहां तक भी परिवार चाहेगा हम परिवार के साथ खड़े हैं जो उनका निर्णय होगा जो उनकी डिमांड होगी सारा समाज भले ही वो किसी भी पार्टी और ऑर्गेनाइजेशन से हो ना केवल दलित समाज बल्कि जो चेतन लोग हैं सूझवान लोग हैं वो भी इस घटना से घबराए हुए हैं सो इंसाफ के लिए जो भी परिवार की लाइन होगी परिवार की मांग होगी हम परिवार के साथ खड़े हैं